वेलकम बैक गाइस। आज की इस वीडियो में हम कुछ रैंडम फैक्ट्स के बारे में जानेंगे। नंबर वन, क्या आपको पता है इंडिया में 615 नेटिव हिंदी स्पीकर्स हैं जो कि हिंदी लैंग्वेज को तीसरी सबसे ज्यादा बोलने वाली लैंग्वेज बनाते हैं। नंबर टू, पैसिफिक ओशन मून से भी ज्यादा वाइड है और ओशन का एक्सपेंस 12,300 माइल्स है जो कि मून के डायमीटर से 5 गुना ज्यादा है। नंबर थ्री, दुनिया का सबसे महंगा पेन फ्लैगोन नॉक्टर्नस है जिसकी कॉस्ट $5.9 मिलियन है। नंबर फोर, एक ब्लू व्हेल का हार्ट 175 केजी का होता है जो कि 640 गुना ज्यादा है ह्यूमन हार्ट के मुकाबले। गाइस, ऐसे अमेजिंग फैक्ट्स के लिए सब्सक्राइब करें ब्लो माइंड को, क्योंकि हम ऐसे फैक्ट्स लाएंगे जो आपका माइंड ब्लो कर देंगे।